ये लोग कौन है? तो ये हमारे न्यू बर्ड्स है। जो पुराना वाला था जावा, उसको सर्दी लग गई थी और लेट ट्रीटमेंट के कारण वो हमसे दूर चला गया। बट ये हमारा न्यू बर्ड्स है, इसका नाम है लव बर्ड। 2 लिए है, तो इसका प्रॉपर ट्रीटमेंट करेंगे अगर कुछ होगा तो ये नोटिफिकेशन देते रहूँगा मैं, उसके लिए सब्सक्राइब कीजिए।